आप भी सोच रहे होंगे यार ये क्या दिमाग की लस्सी करने आ जागे मीडिया की बात भाई मीडिया तो है बिका हुआ हमारा इसमें कौन सी नई बात है उसने करनी बुराई है हमारी पाकिस्तान की आ, क्योंकि हम तो यही कहते हैं भाई कि हमारा मीडिया जो है वो इंडिया से पैसे ले रहा है रॉ से पैसे ले रहा है वो सी तो आई से अमेरिका का अमेरिका के पीछे भागता है या मुसाद इसराइल का तो एजेंट है भाई तो हाँ मतलब हो सकता है हर चीज़ें सही है और हम सबको पता है बात यह है। तो इसमें कौन सी ख़ास बात है बस यही छोटी सी बात थी जो मुझे बतानी थी कि ऐसा चल रहा है तो फिर बाद में मिलता अगली वीडियो में बहुत बहुत शुक्रिया इतना भी सिंपल नहीं है भाई इतना सिंपल होता तो क्या ही बात थी हमारा मीडिया जो है शुरू से लेके आज तक सिर्फ एक ही काम कर रहा है वो ये कि किसी को पकड़ लो और उसकी बुराई करो मतलब पिछले सत्तर साल से हम बुराई कर रहे थे इंडिया ही कि भाई इंडिया पकड़ लिया हमने कि इंडिया बुरा है हम अच्छे हैं हम सब खुश थे उसमें अब प्रॉब्लम यहाँ शुरू हो गई है कि अब इंडिया की बुराई सुन के कोई खुश होता ही नहीं है कहते भाई ये इंडिया क्या यार हमारे मुल्क पर बहुत प्रॉब्लम है हमें प्रॉब्लम बताओ सुनना कोई नहीं चाहता लेकिन बोलते हैं हमें प्रॉब्लम बहुत है तो मीडिया को दिखाना चाहिए तो मीडिया ने सोचा हाँ अच्छा अब क्या करें नेक्स्ट बेस्ट थिंग क्या है भाई अरे हाँ किसी बड़े को पकड़ लो को जो भी कोई बड़ा मशहूर आदमी है पकड़ लो उसकी बुराई शुरू कर दो बस अब कौन मिला मिल जाते हैं हमारे बुराई करने के लिए तो हमारे सारे वज़ी आजम हो गए सारे हमारे मिनिस्टर्स हो गए सब मिल गए उनको भाई सारा का सारा गेम है टी आर पी का हर बंद को चाहिए व्यूज़ चाहे वो यूट्यूब चैनल हो चाहे टी वी चैनल हो हर एक को चाहिए व्यू और जहाँ से व्यू मिलेंगे वही वाली चीज़ आपको दिखाई जाएगी अब इमरान खान के बारे में आपको सुबह से लेकर शाम तक दिखाए जा रहे हैं एक चैनल दिखा रहा है अच्छा ही दिखा रहा है उसकी एक चैनल दिखा रहा है बुराई दिखा रहा है उसकी अब जिसको जो पसंद आए चूज़ कर लो वही चैनल अपनी मर्जी से ये चल रहा है हमारे यहाँ तो अब अब जो है मतलब इस मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि हम लोगों ने इतना ब्रेन वॉश कर दिया है एक दूसरे को हमारे मीडिया ने हर छोटे छोटे बच्चे को कि सच में यार अगर मतलब तो मैं अपनी किसी दूसरी बात ये करूँ अपनी बात कर लूँ अगर इंडिया का मैच हो रहा होता है कीनिया से तो मेरी कोशिश मेरे दिमाग में ये चल रहा होता है कि इंडिया हार जाए और उसी में हम खुश हो रहे होते हैं मतलब क्योंकि हमारे मीडिया ने इंडिया को इतना बुरा बना दिया है कि अब उसकी छोटी से छोटी चीज़ ही बुरी लगती है हमें उसकी कोई चीज़ अच्छी लगती ही नहीं है अब ये हो रहा है कि इमरान खान को एक चल बुरा, बुरा बना रहा है एक चल बुरा बना रहा है नवाज शरीफ को एक चनल बुरा बना रहा है एम क्यू एम को एक चल मतलब हर कोई बुरा है अच्छा कोई है ही नहीं कोई अच्छा ही है ही नहीं हमारे मुल्क में ये दिखाई जाती है हमें पूरे वक्त पूरे वक्त ट्वेंटी फ़ोर सेवन और हम उसमें खुश हैं क्योंकि हमें बुराई नज़र आ रही है इमरान खान की बुराई नज़र आ रही है नवाज शरीफ की यार हमारे मुल्क में मतलब इतना बड़ा सान्या मतलब लाखों लाखों लोग मर गए यार और मतलब घरों घरों के घर खत्म हो गए गिनती नहीं है कोई भाई अब आप हम बोलेंगे भाई घर लाखों घर जड़ गए सलाब में सिंध में पंजाब में लेकिन भाई वहाँ कोई गिनती नहीं है आपको क्या पता किसने गिना था भाई यहाँ पे इतने बच्चे थे पहले अब इतने बच्चे नहीं है इतने खानदान थे खानदान कोई अकाउंटिंग ही नहीं है तो किस बिहाफ पे बोल सकते हैं कि नहीं कोई कि कोई मना नहीं है वहाँ पे कैसे बोल सकते हैं कोई रिकॉर्ड ही नहीं है आपका लेकिन ये चीज़ जो है मीडिया नहीं दिखाएगा आपको क्योंकि इसमें मजे ही क्या बात है भाई मिर्च मसाला क्या है लोग पानी जा रहे हैं लोग गुज़र रहे हैं क्या हो रहा है इसमें कौन सी ख़ास बात आ गई भाई इसमें तो मसला कोई नहीं है भाई आज चार दिन के बाद वर्ल्ड बैंक जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो पैसे दे देगा हमारी गवर्नमेंट को हमारी गवर्नमेंट चार पाँच कैंप काट देगी वहाँ पर कहानी ख़त्म इसमें कौन सी ख़ास बात है ख़ास बात तो ये है कि इमरान ख़ान जो है कराची आ रहा है और मरियम नवाज़ जो है वो लंदन जा रही हैं ये है ख़ास बात हमारे यहाँ और कोई ख़ास बात नहीं है हमारे यहाँ मतलब जो मीडिया हमारा जो है इस वक्त जिसको जिसका न्यूज़ का मतलब होता है नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ मतलब तो सब जगह की न्यूज़ लेके आओ ये ना कि खाली दो जगह की न्यूज़ पकड़ के आप पूरे दिन चला चले जा रहे हो टॉक शो पर टॉक शो उसी में चले जा, जा रहे हैं चार लोग वही बैठे हैं टॉक शो बातें कर चले जा रहे हैं मतलब कुछ तुक है मतलब तो हम लोगों का ब्रेन जो है ना इतना मतलब पॉलराइज हो गया है कि मतलब हम लोग को समझ में नहीं आता कि किस तरीके का छाटी करें भाई अच्छी चीज़ क्या है ख़राब चीज़ क्या है मतलब समझ में भी नहीं आता वही हमारा मीडिया उसका फ़ायदा उठा रहा है और हम लोग इतने अच्छे हो गए इतने अच्छे हो गए हम लोग कि बहुत कम कोई अच्छी खबर जो है ना एक दूसरे को व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं बुरी ख़बर कोई मर गया कोई किसी ने इमरान खान ने चोरी की होगी वो ख़बर हो गई मतलब वो सब चीज़ें आप जो है शेयर करते रहेंगे आप पूरे वक्त लेकिन कोई इस तरह की खबर हो कि कोई सैलाब आया था इतने लोगों को ज़रूरत है इतनी यहाँ यहाँ हेल्प चाहिए लोगों को वो शेयर करते तो नहीं वो कोई नहीं करे क्योंकि उसको मज़ा नहीं है ना भाई उसमें मज़ा नहीं आता किसी को तो यार थोड़ा सा दिमाग खोल खोलें अपना इन चीज़ों को कंज्यूम करना बंद करें और देखें कि दुनिया में हो क्या रहा है भाई दुनिया इमरान खान पी टी आई एम एन पी एम एन एन मरियम नवाज़ बिलावल भुट्टो के अलावा भी दुनिया है भाई हमारा पाकिस्तान उससे भी आगे है सिर्फ इन चार पांच लोगों के गिरद नहीं घूमता तो खुदा के वास्ते कुछ तो आके खोलो यार कुछ तो आके खोलो और मैं बिल्कुल भी ये नहीं कह रहा कि पाँचों गलियाँ बराबर हैं कोई अच्छे है कुछ बुरे हैं कुछ मीडिया में कभी कभी ख़बर आ जाती है कोई अच्छी खबर आ जाती है जो वाकई में खबर है और मतलब ये चीज़ जो ब्लेमिंग वाली चीज़ है ना पॉलिट जो पॉलिटिक्स नहीं बोलूँगा इसको मैं इसको बोलूँगा शख्सियत आपकी पर्सनैलिटी को देखिए क्रिटिसाइज़ किया जाता है ना उनके ऊपर मतलब न्यूज़ बनाई जाती है कि वो गलत है वो गलत है वो गलत है लेकिन ये सिर्फ ये मत सोचिएगा ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है ये दुनिया भर में होता है ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है आपको इंडिया में चले जाइए आप वहाँ भी देख लीजिए पहले और अब में फ़र्क ये है कि इतना बड़ा सियासतदान नेहरू अब इंडिया में जो गलती होती है जो प्रॉब्लम होती हैं कोई भी चीज़ है मीडिया दिखाता है कि नेहरू की गलती थी अब भाई वो पचास साठ साल पहले गुजर गया लेकिन नहीं जो उसकी गलती थी बस वही हमारे यहाँ हो रहा है कि मतलब भुट्ट ज़िंदा है नवाचार की गलती है पीटीआई की गलती है रानकाम की गलती है इसी है खुदा के वास्ते चीज़ों से बाहर निकलो और ज़रा दिमाग खोलो अपना और ये फालतू की मीडिया को कंज्यूम करना बंद करो और क्वालिटी न्यूज़ देखो क्वालिटी न्यूज़ पढ़ो बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं तो उन चीज़ों को कंज्यूम करो यार मतलब ये खाली पीटीआई के नारे लगाना या नवाज शरीफ के नारे लगाना उनके जलसा दिखाना और जलसा दिखाना उसकी इतिहास तस्वीर शेयर कर देना कि नवाज शरीफ के, के जलसे में इतने लोग थे पी टी आई जलसे में इतने लोग थे उनकी ड्रोन की वीडियो आ गई उनकी यार क्या है यार खुदा का रास्ता है यार बाहर निकलो ये तो नहीं। बच्चों को यार करते हैं यार ये तो इतने पढ़े लिखे हो कि भी हम ये करेंगे तो पता नहीं आगे अपना क्या होगा खैर बस यही था आज मीडिया के बारे में मेरे पास बहुत बहुत शुक्रिया